नंबर 10 कैनवस बैट फ्लाइंग टर्क स्पीड 117 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 9 ग्रे हेडेड एल्बाट्रॉस, इसकी टॉप स्पीड 126 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 8 रेड ब्रेस्टेड मस्क, इसकी टॉप स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 7 स्पर्फिंगोस, इसकी टॉप स्पीड 141 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 6 फ्रीगेट बर्ड, इसकी टॉप स्पीड 152 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 5 ड्यूरेशन हबी, इसकी टॉप स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 4 वाइट डॉटेड लेडर, इसकी टॉप स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 3 ग्रेफ, इसकी टॉप स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 2 गोल्डन, इसकी टॉप स्पीड 321 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 1 पैराग्री फैल्कन, इसकी टॉप स्पीड 389 किलोमीटर पर आवर होती है।